एवरीवन फ्रेंड, आप सभी की रिक्वेस्ट पर एक बार फिर मैं लेकर आई हूँ आपकी रिक्वेस्टेड वीडियो, जो कि आपने बहुत ही रिक्वेस्ट किया है। बहुत ही ज़्यादा आपके कमेंट आए हैं कि मैम प्लीज़ ये वीडियो बनाओ। तो फ्रेंड, मैं किस वजह से ये वीडियो नहीं बना रही थी, ये रीज़न मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड, मैंने पहले वीडियो बनाई थी, उस पर मुझे कमेंट आए थे कि जो आप ये वीडियो बना रहे हो इससे आपका चैनल खतरे में आ जाएगा, आप ये वीडियो मत बनाओ। तो फ्रेंड, वही बात है, मैंने बहुत मेहनत के बाद मैं इस मुकाम तक पहुंची हूँ। मैंने एक एक करके अपना सब्सक्राइबर जोड़ा है और मैं नहीं चाहती कि मेरे इस वीडियो की वजह से मेरा चैनल बर्बाद हो जाए। तो फ्रेंड, फिर भी मैंने ये वीडियो नहीं बनाई, उसके बाद भी मुझे कमेंट आ रहे हैं, बहुत रिक्वेस्ट आ रही है कि प्लीज़ आप बनाओ, हमारे कहे हुए वीडियो बनाओ। तो मैंने सोचा चलिए, अगर आप इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो मैं वीडियो बना लेती। लेकिन फ्रेंड, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि जो मैं ये वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है कि इससे क्या मेरे चैनल पर कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं। मेरा चैनल तो बंद नहीं हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड मेरा चैनल आप लोगों के हाथों में है। मैं आपकी वजह से ही यूट्यूब पर आई हूँ, आप मेरी फैमिली है, आप मुझे सपोर्ट करते हैं, तो मैं आप पर ही डिपेंड हूँ। जो भी आप फैसला करेंगे, जो भी आप कहेंगे, वही मुझे मानना होगा। फ्रेंड, तो आपके रिक्वेस्ट पर मैं वीडियो बनाती हूँ। मुझे कई तरह की रिक्वेस्ट आई हुई थी, तो पहले भी बनाती हूँ। नोज व्लॉगिंग, सॉरी फ्रेंड, बोलने में थोड़ी दिक्कत होती है क्योंकि अजीब सा नाम है, तो मैं बनाती हूँ। चैलेंज, जो आपने फर्स्ट चैलेंज मुझे दिया था, मैं अभी आपके साथ में शेयर करती हूँ, तो मेरे साथ में वीडियो पर बने रहिए। तो फ्रेंड, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको 2 वीडियो ऐड करके दिखाई है, एक तो खांसी जुकाम वाली और एक नोज़ खींचने वाली, क्योंकि मुझे बहुत ही रिक्वेस्ट ये भी आई हुई थी कि मैम आप अपनी नोज़ को अच्छे से घुमा कर दिखाओ, यानी कि कभी इधर कभी उधर और खींच कर दिखाओ। तो मैं उस चैलेंज को भी पूरा करने की पूरी कोशिश करूँगी। मैं अपनी नोज़ को अच्छे से आपको खींचकर और घुमा कर दिखाऊंगी कि मैं अपनी नोज़ को किस तरह से आकार दे सकती हूँ, किस तरह से घुमा सकती हूँ। तो देखिए, आप मेरे साथ में वीडियो पर बने रहिए और मेरी वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक। मैंने आगे भी इसमें चैलेंज पूरा किया है, आपको ज़रूर पसंद आएगी मेरी वीडियो। और आगे भी अगर आपको कोई वीडियो मुझसे चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। बहुत ही मेहनत की है मैंने आपके लिए इस वीडियो में, और पूरी कोशिश की है कि आपको वीडियो पसंद आ जाए, आपको कोई भी शिकायत का मौका ना मिले और मैं आपकी रिक्वेस्ट पूरी कर सकूं। तो फ्रेंड, मैं आपको यही बताना चाहती थी कि मुझे कमेंट आ रहे थे, वो बोल रहे थे कि आप ये वीडियो मत बनाओ। तो प्लीज़ फ्रेंड, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना अगर आपको पता हो कि इससे मेरी वीडियो पर कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं, क्योंकि फ्रेंड्स अभी अपने चैनल बहुत ही मुश्किल से बनता है और एक सब्सक्राइबर हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है। तो प्लीज़ जितना भी हो सके मुझे सपोर्ट करें और मेरी वीडियो को शेयर करें ताकि मैं भी आगे बढ़ सकूं। तो देखिए किस तरह से मैंने नोज़ को घुमाया है और इसे साइज दिया है कि मैं किसी तरह भी घुमा सकूं। आपकी रिक्वेस्ट पर बने रहिए मेरे साथ वीडियो में।
कोई भी वीडियो बनाना फ्रेंड नामुमकिन नहीं होता, बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। और हम पूरी कोशिश करते हैं कि जो हमारी फैमिली होती है उन्हें हमारी वीडियो पसंद आ जाए और वो हमसे खुश रहें। तो आपकी यही रिक्वेस्ट पे मैंने फ्रेंड बहुत ज़्यादा डिमांड आई हुई थी आपकी कि ये वाली वीडियो बनाओ, ये वाली बनाओ। तो मैंने जो खांसी जुकाम वाली वीडियो है वो भी इसी में ऐड कर दी है और नाक खींचने वाली भी इसी में बना दी है। ये मैंने लॉन्ग वीडियो कर दी है, काफ़ी मतलब 10-12 मिनट की वीडियो है। आप इसे अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं और देख भी सकते हैं कि आप लोगों की यही शिकायत रहती है कि मैम आप बहुत छोटी वीडियो बनाती हैं, बड़ी वीडियो नहीं बनाती। तो आज मैंने आपकी रिक्वेस्ट पे वीडियो को थोड़ा लंबा किया है, आप देख लीजिए। और देखिए मैंने किस तरह से अपने नोज़ को आकार दे दिया है। बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन आपके सपोर्ट और प्यार के सामने कुछ भी नामुमकिन नहीं है। हम जो भी चाहें वो कर सकते हैं, बस हमारी फैमिली खुश रहे, हम इतना ही चाहते हैं। तो आप मेरी वीडियो को फुल एंजॉय कीजिए और आगे भी मैंने दिखाया है उसे भी देखिए कैसा लगेगा आपको मेरा ये वाला वीडियो। तो फ्रेंड मैंने आपके सामने अपनी नोज को किस तरह से घुमा के दिखाया है, इस तरह से बहुत ही मेहनत लगी है। और फ्रेंड अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे आगे बढ़ाएं, मुझे आगे बढ़ने का हौसला दें। मेरा चैनल आप लोगों के हाथों में है फ्रेंड, आप लोग ही मुझे आगे बढ़ा सकते हैं, मुझे भी आगे तक लिए जाए ताकि मेरा हौसला बढ़े और मैं आपको नई नई वीडियो दे सकूं, आपका मनोरंजन कर सकूं। फ्रेंड आप लोगों की बहुत रिक्वेस्ट आती है, बहुत पसंद करते हैं आप मेरे वीडियो, बहुत अच्छा लगता है आप सभी के कमेंट पढ़कर, आप सभी की रिक्वेस्ट पढ़कर मन को खुशी मिलती है। सभी के कमेंट अच्छे से पढ़ती हूँ मैं और आप सभी की रिक्वेस्ट को पूरा करने की पूरी कोशिश करती हूँ। तो मैंने आपकी रिक्वेस्ट पूरी करने की कोशिश की और मुझे पेपर से भी नाक में डालने के लिए बोला था चैलेंज, तो वो भी मैं आप सबके सामने पूरा करने जा रही हूँ।
तो फ्रेंड, आप सभी की रिक्वेस्ट पे मैंने खांसी जुकाम वाला आपके वीडियो बनाया है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे लाइक करना और कमेंट द्वारा बताना कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, और नए हैं तो सब्सक्राइब करना, और जितना भी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करना, और हाँ, बेल बटन को भी दबा देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके और आप मेरी वीडियो देख पाए। तो ठीक है, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।